الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. محمود وہ کعبہ کی چوکھٹ وہ رکنِ یمانی وہ میزانِ رحمت میں صحنِ حرم میں کروں جا کے سجدے میں صحنِ حرم میں کروں جا کے سجدے میں مدت سے اس آس پر جی رہی ہوں میں مدت سے اس آس پر جی رہی ہوں نہیں ہے بھروسہ کوئی زندگی کا اسی کو خبر ہے وہ سب جانتا ہے بلا لے گا مجھ کو وہ مرنے سے پہلے بلا لے گا مجھ کو وہ مرنے سے پہلے میں مدت سے اس آس پر جی رہی ہوں میں مدت سے اس آس پر جی رہی ہوں میرے سامنے ہو وہ گنبد حضرا وہ روزے کی جا وہ جنت کا گوشہ کبھی چوم لوں جا کے خاک مدینہ کبھی چوم لوں جا کے خاک مدینہ میں مدت سے اس آس پر جی رہی ہوں میں مدت سے اس آس پر جی رہی ہوں جزاک اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم حمد و ثنا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں نعت کے بعد میں آپ سب کو اس پروگرام میں باقاعدہ طور پر خوش آمدید کہتا ہوں ناظرین محترم یہ پروگرام نوائے رمضان آپ آر پی نیوز کے پلیٹ فارم سے اسٹیک گروپ آف کالجز ملتان کے تعاون سے دیکھ رہے ہیں رمضان المبارک جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں اور رحمتیں لیے ہم پر سایہ فگن ہے اور بہت تیزی سے اپنے اختتام کی جانب جا رہا ہے تو ناظرین محترم ان گزرتے لمحات اور گزرتے دنوں کے ساتھ ہمیں اپنی کوششوں میں بھلے وہ عبادات کی سینس میں ہوں وہ سیکھنے کی سینس میں ہوں دین سیکھنے کی سینس میں ہوں معاملات کے سیکھنے کی سینس میں ہوں آپ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کی ترویج اور سنتوں کے سیکھنے کا شوق ہو ہمیں اپنی ان تمام کوششوں کو زیادہ سے زیادہ روز بروز بڑھاتے چلے جانا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں اپنے اس شوق کو لے کر حاضر ہونا ہے اس کا شوق اس کی محبت کا شوق اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا شوق اس کے دین کا شوق اور رمضان کا شوق ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے فرمایا کہ رمضان المبارک کے روزوں کے فضائل اور اللہ کے ہاں اس کے درجات کا علم اگر اس کے بندوں کو ہو جائے تو وہ یہ خواہش کریں کہ سارا مہینہ ہی رمضان رہے تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو پوری دنیا سے پاکستان سے جہاں جہاں سے لوگ ہمیں سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں میری دعا ہے دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ شوق عطا فرمائے اور ہمارے اس شوق کو اپنی جناب میں قبول فرما لیں ناظرین محترم رمضان المبارک کو صبر کا مہینہ کہا جاتا ہے رمضان المبارک کو تربیت کا مہینہ کہا جاتا ہے تو تربیت کے نقطہ نگاہ سے ہم نے اس سے پہلے بھی دیگر کئی موضوعات کا انتخاب کیا ہے آج ہم نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے
तो असाध्या इस मौजू के बारे में कहते हैं कि ये एक जादुई मौजू है, जादुई जुमला है, इस जुमले के जादुई असरात हैं। यानी यूँ कह लें कि हमारे काम में अगर कोई प्रोफेशनल कमी है कुछ, तो उस प्रोफेशनल कमी को यूँ कह लीजिए कि ये जुमला और ये रवैया, जुमला तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं अभी आपके गोश गुजार करने लगा हूँ, और यकीनन आप सब जानते भी हैं, मारूफ कहावत है और मुझसे इत्तफाक भी करेंगे, लेकिन दर हकीकत तो ये एक प्रैक्टिस है, ये एक मिजाज का नाम है, ये एक किरदार और शख्सियत का नाम है। और वो खूबसूरत कहावत है, बा अदब बा नसीब, यही हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमने जिस मारूफ हस्ती को दावत दी है, इससे पहले भी आप उन्हें हमारे प्रोग्राम्स में देखते रहते हैं, मेरी मुराद है प्रोफेसर मुनीर हुसैन साहब। सर खुशामदीद कहता हूँ आपको। शुक्रिया सर। आप गुज़श्ता दो दहाइयों से माशाल्लाह से करीब करीब 22-25 साल से दर्स व तदरीस से मुंसलिक हैं, तो यकीनन मुझे आपसे बेहतर कोई दूसरी हस्ती महसूस नहीं हुई जिसका ताल्लुक दर्स व तदरीस से हो, जो उस्ताद के बुलंद तरीन मकाम पर फाइज हो, अल्लाह ताला ने उसे ये सआदत दी हो, और अपनी उम्मत में से हज़ारों की तादाद में जो है वो तलबा तालबात नहीं बल्कि मैं तो कहूँगा कि ख़ानदान जी, ख़ानदान जो है वो आपसे मुस्तफ़ीद हो चुके हैं आपके इल्म से, आपने उनकी इल्मी और अखलाकी सलाहियतों को, शऊर को बढ़ाने में अपना भरपूर किरदार अदा किया है। तो मैं ये चाहूँगा कि इस मौजू के हवाले से आप सबसे पहले तो इस जुमले, इस कहावत पर थोड़ी सी रोशनी डालें, और फिर जो है वो हम सिलसिलावार जो है आपके तजुर्बात भी और फिर मौजू के हवाले से गुफ्तगू करते चले जाएंगे। जी हाँ, जैसे आपने कहा कि ये जादुई एक फिक्रा है, क्योंकि इसमें कामयाबी भी है और उसमें नाकामी भी है, पूरा बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब। अब यहाँ सिर्फ मुराद ये ली जाती है शायद ये सिर्फ माँ बाप का अदब है या उस्ताद का अदब है, हालांकि ऐसा नहीं है, ये आप जिस शोबे में भी हैं और जहां भी हैं आपने इसको फॉलो करना है, यानी छोटों के साथ भी बैठे तो उनका भी अदब है, ये नहीं है कि सिर्फ ये छोटों ने बड़ों का अदब करना है। अब इसमें अगर आप रूहानी इल्म हासिल कर रहे हैं किसी से, तो वहां अदब का तकाजा क्या है कि काफ से शुरू होने वाले अल्फाज आपने नहीं बोले, क्यों, कब, कैसे। और इसी तरह से बहन भाई हैं तो उनमें भी अदब व अदाब है। मैं एक जगह गया तो वहां पे बहन भाई जायदाद के पीछे लड़ रहे थे, और उनमें से एक चाह रहा था कि हम अदालत जाएं और वो फैसला करें, तो मैंने उनको समझाया कि जो जिस जायदाद के लिए आप लड़ रहे हो इसने नहीं रहना, हो सकता है फैक्ट्री है, आग लग जाए, खत्म, कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो आपका अदब अदाब है वो खत्म हो जाएगा जब आप अदालत चले जाएंगे। हाँ, ताल्लुक तो खराब हो जाएगा। जी जी, इसी तरह माँ बाप, वो बड़ा फिक्रा मैंने कल पढ़ा है कि आप अपने माँ बाप की जूतियां सीधी कर लो तो आपको किसी और की जूतियां सीधी नहीं करनी पड़ेगी, यानी इतना अदब का मेयार है। और आजकल जो हालात चल रहे हैं बच्चों के, कल एक वालिद मेरे पास तशरीफ लाए, कहते मैं गलती से ना अपने बेटे को 2 मिनट की मैंने नसीहत कर दी, आगे से 15 मिनट का उसका खिताब मुझे सुनना पड़ गया। यानी आज की नस्ल को ये पता ही नहीं है कि तालीम के साथ तरबियत भी कोई चीज है। अब वो समझता है कि मेरे हाथ में मोबाइल आ गया है, लैपटॉप आ गया है, तो सारा इल्म तो इसके अंदर है। अच्छा, कतअ कलामी हो जाएगी, मैं आपकी इजाजत से चाहूंगा, ये जो अभी आपने लैपटॉप का नाम दिया ना, लैपटॉप, मोबाइल, गेम्स और मशीनें, इनकी जो कसरत है, तो मुझे इसी हवाले से अल्लामा इकबाल का शेर याद आ रहा था। वो फरमाते हैं ना कि ऐसे किस तरह से शेर, गालिबन उसका एक मिसरा ज़हन में आ रहा है कि एहसासे मुरव्वत को कुचल देते, हाँ, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसासे मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। देखें उस दौर में कहां ये मशीनें, देखें उस वक्त अभी इनका आगाज था, तो उन्होंने भांप लिया, हाँ जी, 100 साल पहले उन्होंने भांप लिया, और आज तो हकीकत में मशीनों की हुकूमत आ चुकी है। बिल्कुल, तो यानी कि रूमी, मौलाना रूमी फरमाते हैं कि अगर आप नेकी नहीं कर सकते तो कम से कम बेअदबी तो ना करें। बहुत खूब। और एक और जगह मैंने पढ़ा कि बेअदब की सोहबत से बचें, यानी इतना खतरनाक चीज है ये। आप सोचे जरा कि आप अगर एक औलाद हैं और आप
माँ के साथ बेअदबी करते हैं, आप अगर एक शागिर्द हैं उस्ताद के साथ बेअदबी कर बैठते हैं, आप एक एम्प्लॉय हैं अपने मालिक के साथ आप बेअदबी कर बैठते हैं, तो जहां भी ये करेंगे नुकसानदेह नुकसान होगा। और उसकी दूसरी तरफ अगर आप बाअदब हैं, अब बाअदब बानसीब से ये मुराद नहीं है कि आप कोई माला माल हो जाएंगे, आप अमीर हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। ये नसीब, नसीब का मतलब है सेटिस्फेक्शन। हुआ क्या, आपने सुना होगा कि मछलियां बेच रहा था शख्स, तो उसके पास एक आया, यार तुम ऐसे करो, यूं करो, तो तुम यूं करो तो तुम्हारी बहुत बड़ी फैक्ट्रियां हो जाएंगी। उसने कहा उससे मुझे क्या होगा, सेटिस्फेक्शन वो तो मुझे अभी भी हासिल है, मैं अमीर हो के मुझे सेटिस्फेक्शन ना मिले असल तो अमीरी तो सेटिस्फेक्शन है। जी जी। अच्छा मैं चाहूंगा कि अभी आपने फरमाया नेकी ना कर सको, तो इस जुमले को रिपीट कर दें। हाँ, ये है कि अगर आप नेकी नहीं कर सकते, ये नहीं कहा बुराई ना करो, नहीं, बेअदबी तो ना करो, क्योंकि बेअदबी अब जड़ बन जाएगी बुराई की। आपने बेअदबी कर दी तो फिर आप उसके बाद बाअदब, फिर बाअदब तो आप नहीं हो सकते। एक बार बेअदबी कर दी और आप फिर चौड़े हो जाओगे। लो जी, वो होता ही है कि जब आप वो एक आप बड़ा लतीफा है कि ट्रेन में सफर हो रहा था तो एक बंदा जो था वो लेटा हुआ था, जो भी आता तू जानता नहीं मैं कौन आ, एक ने पूछ ही लिया कौन है, कहता मैं बीमार हूं। यानी जब बंदा ऊंचा होके बोलता है ना तो दूसरे रोब में आ जाते हैं। तो यहां से फिर बेअदब को ना हौसला मिलता है कि आगे फिर वो दूसरे के साथ, फिर तीसरे के साथ, फिर उसका मिजाज इस तरह का जो है वो बन जाता अच्छा, है। अच्छा मेरे जहन में यहां से एक सवाल आ रहा है आपकी इस गुफ्तगू में कि नेकी नहीं कर सकते तो बेअदबी तो ना करें, तो मैं ये तलबा तलबात के तनाजुर में अर्ज कर रहा हूँ कि जैसे कहते हैं ना कि भाई अगर मेहनत नहीं कर सकते या मेहनत में अगर कोई कमी है, यानी एक तालिबे इल्म है जो मेहनत का हक अदा नहीं कर रहा, यूं कह लें कि अपनी तालीम के हवाले से, और दूसरी तरफ वो है मुअद्दब। अच्छा अदब में मैं सिर्फ असातिज़ा और वालदैन की बात नहीं कर रहा, मेरे मैं ये भी सोच रहा हूँ, थोड़ा सा आप इसकी वजाहत कर दें अपने तजर्बे की रोशनी में, कि यानी बाज़ तलबा की तरफ से देखा गया है कि जी ये किताबें हैं तो किताब को जनाब फेंका जा रहा है, पेन कलम मार्कर कहीं रखा है उसके ऊपर पांव आ रहा है, तो क्या इन चीजों का भी कोई असर है तालीम में, इसकी वजाहत करें। जी मैं यही बता रहा हूँ ना कि बेअदबी और बाअदबी ये दो रस्ते हैं बिल्कुल जुदा। जो बेअदबी के रस्ते की तरफ चला गया फिर उसने हर चीज के साथ बेअदबी करनी है। देखे ना कुरान शरीफ है उसके लिए हम एहतराम करते हैं, उसे चूम के ऊंची जगह पर रखते हैं, इसी तरह आप किताब जिससे आप इल्म हासिल कर रहे हैं अगर उसकी भी बेअदबी करेंगे, मैंने कहा ना कि ये उस्ताद या माँ या अफसर तक महदूद नहीं है, जितने भी ज़राए हैं बिल्कुल ये आपके अंदर है। मैंने कहा ना ये जादुई, जैसे आपने कहा जादुई एक वो है, बा अदब होना बा नसीब होना है, और वही बात मैंने बताया नसीब की बात के हमने जो सुबह तख्त नशी थे शाम को मुजरिम ठहरे, अब वो सुबह तख्त नशी है पूरे मुल्क का मालिक है, और विद इन मिनट विद इन सेकेंड विद इन आवर्स जो है वो उतर गया और उस पर इल्जाम लग गया, मुजरिम बन गया, फांसी भी चढ़ गया। तो नसीब की नसीब अच्छा होना एक बहुत बड़ी, पाकिस्तान के सियासी हालात तो बार बार इस तनाजुर में घूमते रहे, इसीलिए मेरे ज़हन में ही आया है। अच्छा मुझे इजाजत दीजिएगा, यहाँ पर एक वक्त हुआ ब्रेक का, हमें छोटी सी ब्रेक लेनी है। नाज़रीन मोहतरम हम गुफ्तगू कर रहे हैं बाअदब बानसीब, बहुत ही हसास मौजू है, और ये मौजू इस चीज का तकाजा करता है कि हम अदब को अपने मिजाजों का हिस्सा बनाएं। इस मौजू पर मजीद गुफ्तगू होगी, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन मोहतरम ये प्रोग्राम नवाए रमजान आप आरपी न्यूज के प्लेटफॉर्म से और स्टैक ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मुल्तान के ताबुन से देख रहे हैं। रमजान मुबारक का ये प्रोग्राम हमने तरतीब दिया है जिसमें हम गुफ्तगू करते हैं हर रोज मुख्तलिफ मौजूआत पर, इबादात के हवाले से, मामलात के हवाले से, तरबियत के हवाले से। इसी सिलसिले में जो हमने आज का मौजू तरतीब दिया उस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं प्रोफेसर मुनीर हुसैन साहब से, मौजू बाअदब बानसीब। आइए गुफ्तगू के सिलसिले को वहीं से आगे बढ़ाते हैं। तो प्रोफेसर साहब मैं चाहूंगा कि आप अदब के हवाले से सबसे पहले तो शौक पैदा करने के लिए और क्या कहेंगे उसे तमसीलात के लिए आप अगर कुछ वाक्यात हमें असलाफ के तनाजुर में कुछ सुना दें। जी, एक बड़ा मशहूर वाक्या है बहलूल दाना का। जी, कि बहलूल दाना मौजूद थे तो एक शख्स आया, ताजिर था वो, उनके पास आया, बड़े अदब के साथ सलाम किया, बैठा, बातें होती रही।
और फिर उसने जाते जाते एक मशवरा पूछ लिया कि आप बताएं आपके ख्याल में, आपको लोग दाना कहते हैं, कि मैं अब क्या काम करूं, क्या चीज खरीदूं। तो बहलूल दाना ने कहा कि आप कपड़ा खरीद लो, और वो भी सिर्फ एक खास कलर का, और वो भी वो रंग जो कि आम तौर पे लोग खरीदते नहीं है। तो ताजिर बड़ा हैरान हुआ, लेकिन उसने कहा ये शख्स आखिर मशहूर है अपनी दानाई के हवाले से, तो मैं ये कर लेता हूं। तो उसने वो कपड़ा खरीद लिया। महीना गुजरा होगा कि बादशाह ने ऐलान किया कि मुझे इस रंग का कपड़ा चाहिए और काफी मिकदार में चाहिए। अब तो उसी के पास था और वो मालदार हो गया। अब मालदार हो गया तो आपको पता है जब बंदा कुर्सी मिल जाती है, जब हालात चेंज होते हैं, तो फिर अब वो इत्तफाक से उसे याद ही नहीं रहा कि मुझे तो ये मशवरा बहलूल दाना ने दिया था। तो वो फिर एक दिन गुजर रहा था, तो अपने घोड़े पे सवार था, तो वहीं से उसने देखा कि वो बहलूल दाना आ रहा है। तो वहीं पे घोड़े पे बैठे बैठे ओए दाने, पता नहीं क्या वर्ड यूज किया, हाँ जी अब बता मैं क्या करूं, दीवाने वो दीवाने, अब बता मैं क्या करूं, क्या चीज खरीदूं। तो बहलूल दाना ने कहा अब आप इससे भी ज्यादा अमीर हो जाओगे, आपने क्या करना है, आप जितना भी तरबूज है ना वो खरीद लो, आगे बादशाह को इसकी बड़ी जरूरत है। तो उसने सारा तरबूज जो था वो खरीद लिया, अपनी सारी इन्वेस्टमेंट उसमें लगा, सारी इन्वेस्टमेंट लगवा दी उस पर। अब जो है वो तरबूज किसने लेना, भाई नहीं मिल रहा मार्केट में, सही है तरबूज नहीं है तो खरबूजा खा लेंगे, कोई और फल खा लेंगे, आम खा लेंगे। वो उसका सारा तरबूज पड़ा खराब हो गया, और वो दोबारा से अपने हालात पे वापस आ गया। और अब जब आया तो सीधा बहलूल दाना के पास और उस पर चढ़ाई कर दी। बहलूल दाना का बात सिंपल सी है, मेरा कोई इसमें वो नहीं है, मेरा मशवरा, मैं अगर मैं इतना अच्छा होता तो मैं खुद ना वो कपड़ा खरीद लेता, मुझे तो कुछ भी नहीं था, वो तो सिर्फ आपके अदब ने, अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला की मदद से आपको अच्छा मशवरा मिला, और दूसरी बार आपकी बेअदबी ने आपको गलत मशवरा मिला। तो बेअदब बेनसीब बादब बानसीब। इसके अलावा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से अगर हम बात करें, तो एक सहाबी से पूछा किसी ने कि जो कुर्बानी का जानवर है उसको खरीदने के लिए हम देखें तो कौन कौन से नकाइस उसमें हो, हम ना खरीदें। तो उस सहाबी ने जवाब दिया कि हजरत ने इस तरह ना चार उंगलियां खड़ी करके बताए थे कि उसमें दांत उसके टूटा हुआ ना हो, कमजोर ना हो, और इस तरह दो मजीद बताए। और ये बताने के बाद उसने कहा ये जो मेरी चार उंगलियां है ना, चार उंगलियां ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से बहुत हकीर है। तो जो हजूर सल्लम की उंगलियां थी उनका मुकाबला नहीं ये कर सकती। वो नकाली में या बात करने के लिए हाथ तो उठा लिया, हाँ, लेकिन फिर साथ जो दिल में अदब था, एहतराम था, हाँ, उसका तकाजा ये था कि वो इसको दोबारा नहीं कर रहा था। जी, हाँ, तो ये अदब का तकाजा। तो इसी तरह एक बहरीन से एक सहाबी हजूर से मिलने आए, तो हाथ के लिए आगे बढ़ाया तो आपने हाथ नहीं मिलाया, सही तरह मिले नहीं, तो सहाबी बड़ा परेशान हुआ। जब बैठा जाने जो आपकी अमूमी आदत थी, जी जी जी, तो वो सहाबी जब बैठा आगे दूसरे सहाबा कराम के पास, तो उसने कहा जी मेरे से हुजूर सही तरह मिले नहीं आज। तो उन्होंने कहा कि क्या वजह है, तो इत्तफाक से वो हाथ में अंगूठी पहनी हुई थी सोने की। तो सहाबा कराम ने कहा कि हुजूर सन को सोना पसंद नहीं है, इसलिए वो आपसे सही तरह से नहीं मिले। तो उसने फौरन ना वो अंगूठी उतार के हुजूर सन को पेश कर दी। ये हुजूर सन ने अंगूठी हाथ में ली और उसके बाद अपने मामलात होते रहे। मजलिस बर्खास्त हुई तो एक सहाबी ने जाते हुए कहा यार वो अंगूठी तो उठा लो, आप ना पहनना, बीवी को दे देना, वो पहन लेगी। पता है उस सहाबी ने क्या जवाब दिया, दौड़ के नहीं उसने कहा कि जो अंगूठी मेरे हजूर ने फेंक दी है वो मैं कैसे उठा लूं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो ये है बाद भी, और इससे मिलता है नसीब। इसी तरह हजूर हम गुजर रहे थे, एक मकान पर नजर पड़ी, गुंबद नमा मकान, उस दौर में बड़ा आलीशान किस्म का मकान बना रहा था कोई शख्स, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे नापसंद फरमाया। इत्तफाक से जब दोबारा वहां से गुजरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो मकान वहां नहीं था। इसी तो हजरत मोहम्मद ने पूछा कि ये मकान जो इतना आलीशान बन रहा था क्या हुआ। कहते वो जिस शख्स का था उसने जब सुना कि मेरे हजूर को ये पसंद नहीं है, उसने वो मकान गिरा दिया। तो ये अदब के तकाजे हैं, और हम कहाँ पहुंचे हुए हैं आज के हालात तो इसके बहुत ही बरक्स हैं। यानी अदब का तकाजा खुश अखलाकी से भी है। खुश अखलाक शख्स जो होता है वो दिल में घर कर लेता है। अब एक और वाकया है कि एक इंतकाल हुआ किसी शख्स का, दो बेटे थे, उन्होंने माल आधा आधा तकसीम कर लिया, तो उसमें माल में ना तीन मुए मुबारक भी थे। अब उसकी तकसीम के लिए वो क्या करें, तीन तीन थे ना, वो बंदे दो थे,
तो एक ने कहा कि ये दो जो है वो एक मुए मुबारक जो है वो आप जो है एक्स्ट्रा रख लो, ठीक है, लेकिन दूसरा जो है वो ना माना। उसने कहा नहीं, अगर तुम्हें इतनी ही वो कदम मैं दो रखना चाहता हूँ, कहता अगर तुम्हें इतनी है ना तुम एक जो एक्स्ट्रा रख रहे हो उसके बदले सारा माल मुझे दे दो। अगर तुम्हें मोहब्बत है हुजूर से, इतनी मोहब्बत है तुम तीनों रख लो, तुम तीनों मुए मुबारक ले लो और माल मुझे दे दो, माल मुझे दे दो। तो उसने ऐसे किया। अब देखें उसका नसीब, वो माल खर्च हो गया जो भी है, जिसने तीन मुए मुबारक लिए उसको अल्लाह ने बरकत दी, और उसके बाद उसका इंतकाल हो गया। इंतकाल होने के बाद एक और शख्स के ख्वाब में वो शख्स आया कि जी हुजूर में से बहुत खुश है। वो बात फैल गई, अब लोगों ने उसकी कब्र पे जाना शुरू कर दिया, उसकी कब्र पे हाजिरी देना शुरू कर दी। तो उसे मरने के बाद भी देखें आप इज्जत मिली, इज्जत मिली, सिर्फ क्या वो शख्स है जिसे हजूर सन के अदब में उसने अपना सारा माल भाई को दे दिया। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर, वक्त की किल्लत की वजह से हमें यहीं पर सिलसिला कलाम को मुनक़ता करना होगा, लेकिन नाज़रीन मोहतरम ये मौजू जो है वो बहुत ही अहम मौजू है और तकाजा रखता है कि इस पर मज़ीद भी गुफ्तगू की जाए। तो इसी मौजू के साथ आइंदा प्रोग्राम में फिर हम हाजिर होंगे, प्रोफेसर साहब से मज़ीद गुफ्तगू होगी। आप से अफ्तार के इन आखिरी लम्हात में गुजारिश है कि अपनी दुआओं में हमें सारी उम्मत मुस्लिमा को ख़ास तौर पर पाकिस्तान को ज़रूर याद रखें। दुआ जो है वो उसे कहा जाता है कि इबादत का मक़्स है, और इफ्तार के वो इफ्तार के ये खूबसूरत लम्हात जब अल्लाह ताला अपने बंदों पर राज़ी हो रहा है, खुश हो रहा है, और आसमान वालों पर आसमान वालों के दरमियान अपने रोज़ेदार बंदों पर फ़ख्र महसूस कर रहा है, तो यकीनन ये वो खूबसूरत मौका होता है जब हम अल्लाह ताला से राज़ो नियाज कर लें, उससे गिड़गड़ा लें और उससे अपनी दिली जायज़ ख्वाहिशात जो है वो मनवा लें। तो मैं चाहूँगा कि अफ्तार के लम्हात में जब आप दुआ करें, उसकी बारगाह में हाजिर हों अपनी झोलियाँ फैलाकर, अपनी गर्दनें झुकाकर, तो हम सबको सारी उम्मत मुस्लिमों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें।